जय हिंद दोस्तों। आज हम आपको बताएंगे रावेन का फायर एडिशन पैनल में पैनल को रीसेट कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है रीसेट पे। उसके लिए आपको पासवर्ड दबाना होगा, उसके बाद इंटर करना है। उसके बाद आपको सिस्टम के लिए एक दबाना पड़ेगा और ये पैनल मेरा रीसेट हो रहा है। उसके बाद फिर खुलेगा। तो फिर आगे मैं आपको दिखाता हूँ। अब ये मेरा पैनल रीसेट हो गया और देखिए सिस्टम हेल्थी दिखा रहा है इसमें, सिस्टम हेल्थी रावल इलेक्ट्रॉनिक्स। तो मेरा पूर्ण रूप से ये रीसेट हो गया है।